अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब। उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे से होंगे और आपके बर्ड्स भी बहुत अच्छे से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो यही है कि बर्ड्स की जो हम फीड उनको देते हैं, उनकी डाइट वो किस तरीके से प्रॉपर की जाए जिससे इनका जो एक सिस्टम है एग्स, फर्टिलिटी और सारी चीज़ें जिनको सारे इनके जो अपना प्रोटीन्स वगैरह हैं सारे इनको दस्तयाब हों। तो जो मैं चीज़ें देता हूँ वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। जो मैं इनका एक तरीके से शेड्यूल लेके चलता हूँ। तो आप देख सकते हैं इस साइड में मेरे पास ये इसको मैं इसमें बाजरा वगैरह सारे मिक्सिंग करूँगा, ठीक है। लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि क्या क्या चीज़ें होती हैं, क्या क्या कुछ भाइयों को पता नहीं होता कि कंगनी क्या होती है, मोटी कंगनी क्या होती है। तो मैं ज़रा ये दिखा देता हूँ। देखें, सबसे पहले देखें ये इसको कहते हैं मोटी कंगनी, ठीक है। इसको मोटी कंगनी कहते हैं। ये ईजिली आपको शॉप से मिल जाएगी, ठीक है। और इसको कहते हैं बारीक कंगनी, ठीक है। ये बारीक कंगनी होती है। और इसी तरीके से ये है हमारे पास जई, ठीक है। ये जइए आप इनकी अगर ये डाइट में रखेंगे तो ये बहुत ज़बरदस्त हो जाएगा। एक तरीके से ये लग्जरी चीज़ों में आ जाती है। इसमें से एक दो चीज़ें मिसिंग भी मैं आपको बताता हूँ मैंने क्या ऐड नहीं किया। ये सूरजमुखी के बीज देखें, और ये बाजरा मैंने 42 रुपये किलो लिया है, ठीक है। ये 5 किलो बाजरा है। और ये नवाब शाह का बाजरा है। ये नवाब शाह का बाजरा है। जो मार्केट्स होती हैं आप उनसे कहें कि हमें नवाब शाह का बाजरा चाहिए। नवाब शाह का जो बाजरा होता है बड़ा बेस्ट बाजरा होता है, ठीक है। क्योंकि बाजरा बारीक हो जिससे वो आराम से ईजिली खा सकें, ठीक है। इसमें मोटे भी बाजरे आते हैं तो आप नवाब शाह का 42 वाला 40 वाला बारीक बाजरा है तो वो बेहतरीन रहेगा। तो 5 किलो ये है, 2 किलो ये है, 2 किलो ये है, कितना 4 किलो। अब इसमें से एक दो चीज़ें मैंने नहीं डाली। एक तो वो चीज़ होती है वो जो लाल दाना होता है जो फिंच को भी हम देते हैं, ठीक है। लाल दाना मैंने ऐड नहीं करा। कनेरी सीड होती है वो भी मैंने ऐड नहीं करी, क्योंकि कनेरी सीड जो होते हैं वो बड़े गर्म होते हैं। पहले मैं डाल रहा था क्योंकि जब ठंड थी, लेकिन अभी ठंड कम है तो आहिस्ता आहिस्ता वेदर ये जो मंथ है मार्च की तरफ जा रहा है तो मार्च में गर्मी हो जाएगी स्टार्ट। तो अगर ठीक है, अगर मैं इसमें वो ऐड कर दूं और गर्मी जब ये स्टार्ट हो जाएगी तो फिर वो ज़रा सिस्टम आउट हो जाएगा, समझ रहे बात को। क्योंकि फिर वो गर्मी होगी तो हम इसको वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा। अभी ये है कंगनी, ये बारीक कंगनी, ठीक है। और ये अपना सूरजमुखी की बीज, ये इनफ है, ठीक है। ठंड होती है जब तो फिर कनेरी सीड का इस्तेमाल करवा दो तो सही रहेगा, कोई ऐसा इशू नहीं होता, ठीक है। लेकिन उसकी भी मिकदार कम। तो मैं आपको बताता हूँ मैं किस तरीके से लेके चल रहा हूँ। ये 5 किलो बाजरा है, 2 किलो ये है, 2 किलो बारीक कंगनी है, 2 किलो मोटी कंगनी है, 1 किलो जई है और आधा किलो सूरजमुखी का बीज है। मैं आपको बाकायदा डाल के दिखाता हूँ कि इसको मिक्स वगैरह जो चीज़ें होती हैं, ठीक है। चलो ये बड़ा खूबसूरत एक तरीके से इनका जो डाइट है वो बन जाता है। और मैं आपको एक और बात बताता हूँ, पहले बना लूँ। तो सूरजमुखी के बीज भी रहेगा, इसको थोड़ा कम डाल देते हैं। इसको एक काम, आधा किलो है ना ये, इसको मैं 1 पाव डाल देता हूँ। अभी बहुत, इतना भी बहुत है, कोई ऐसा इशू नहीं है, ठीक है। खैर ये तो हम मिलाते रहेंगे इनको, कभी बहुत अच्छी तरीके से मिक्स होगा। लेकिन देख रहे हैं तो ये बड़ा ज़बरदस्त एक खूबसूरत सा इनका खाना बन जाता है और ये बड़े शौक से खाते हैं, ठीक है।
और मैंने आपको जैसे बताया लाल दाना और करेंट सीड मैंने इसमें ऐड नहीं करे, ठीक है। अगर ये जैसे कि इतना आपका बजट नहीं बन रहा कि आप ये बजट को दें, वो भी कोई मसले की बात नहीं है। फिर आप उनको सॉफ्ट फूड पे लाएं, क्योंकि जो ये चीज़ अगर आप उनको दे रहे हैं और इसके साथ अगर सॉफ्ट फूड भी दे रहे हैं तो ये तो भाई कहते हैं ना बहुत ज़बरदस्त लग्जरी चीज़ में आ जाएगा, क्योंकि सॉफ्ट फूड भी ऐड हो जाएगा वीक के शेड्यूल के हिसाब से। मैंने इस पर वीडियो भी बनाई थी। लेकिन अगर आप इतना नहीं कर पा रहे, कोई मसला नहीं, तो फिर आप वो भी दे दो, क्या कहते हैं उसको, सॉफ्ट फूड का इस्तेमाल रखो। बाजरे की आप ज़्यादा उसमें कर दो, ठीक है। वो अपना बारीक कंगनी और मोटी कंगनी कम कर दें। जैसे कि अगर 1 किलो बाजरा है तो आप आधा किलो बारीक कंगनी, आधा किलो मोटी कंगनी कर दें, ठीक है। ये अगर मतलब बजट नहीं बन पा रहा है, कुछ भाई होते हैं कि यार इतना प्रॉफिट नहीं हो रहा बजरी से, तो फिर क्या करें, तो फिर ये एक हल्के प्राइस में, हल्के अमाउंट में आप इनको ये डाइट दे दें तो सही रहेगा। उनसे ये हो जाएगा कि बाजरे में बारीक कंगनी और मोटी कंगनी मिक्सअप हो जाएगा, तो बड़ा ज़बरदस्त सेटअप बन जाएगा उनका, ठीक है। अभी सर्दी जा रही है, वरना मैं इसमें कनेरी सीड भी ऐड कर देता, लेकिन सर्दी अभी जा रही है, मार्च का ये मंथ शुरू हो जाएगा, तो फिर उसके हिसाब से डाइट बिल्कुल इनकी बेस्ट है, ठीक है। इनसे जो ये इनकी सेहत भी अच्छी रहती है, जई वगैरह इनकी प्रोटीन से इसमें से। और अगर इसमें से जब मैं इनको डाइट्स वगैरह सॉफ्ट फूड वगैरह देता हूँ उनको इस डाइट के साथ, तो काम बड़ा अच्छा हो जाता है। मैं आपको रिजल्ट भी दिखा देता हूँ, कि क्या सेटिंग चल रही है। आप ये देख रहे हैं एक रेड आइज बच्चा भी निकला है। मैं आपको उसका बताऊंगा, इस पर भी वीडियो बनाऊंगा। तो आप देख सकते हैं माशाल्लाह घंटी में 5 बच्चे हैं, देख रहे हैं आप, माशाल्लाह सभी ज़बरदस्त। आज मैंने इनको द्वार के अंदर लोशन डाली हुई है। आप ये देख रहे हैं, ये माशाल्लाह इसके हैं 3 बच्चे। आप देख सकते हैं माशाल्लाह, ठीक है। तो ओके वर्ड्स, आप देख सकते हैं ये कितनी शौक से खा रहे हैं। अभी मैंने इनकी ये डाइट पूरी करी है, अभी देखें फौरन आगे खा रहे हैं माशाल्लाह। जबरदस्त।